अस्सलाम वालेकुम। सब कैसे हैं? आईवी लीफ कफ सिरप और बाकी तमाम खांसी के सिरप में क्या फ़र्क होता है? ऐसा कौन सा सिरप है जिसे शुगर के पेशेंट, बच्चे और हर कोई यूज़ कर सकता है? सबसे पहले आईवी लीफ की बात करेंगे। ये हर्बल होते हैं यानी कुदरती प्लांट से तैयार किए जाते हैं। शुगर फ्री होते हैं यानी शुगर के पेशेंट ले सकते हैं। खांसी को दबाते नहीं बल्कि स्पुटम वगैरह जो बलगम वगैरह होती है इसको साफ करके मुकम्मल आराम देते हैं। ये हर उम्र के लोगों के लिए मुफीद होते हैं। जबकि अगर दूसरे सिरप की बात की जाए तो ये केमिकल बेस होते हैं, इनसे नींद आ सकती है। बच्चों को अक्सर नहीं दिए जाते, अक्सर शुगर के पेशेंट को नहीं दिए जा सकते और बात करती है खांसी को वक्ती दबाते हैं जिससे मुकम्मल आराम नहीं आता। तो इस लिहाज से आईवी लीफ सिरप जो होते हैं ये मुकम्मल सेफ होते हैं, लेकिन आपने कौन सा लेना है ये आपका डॉक्टर रिकमेंड करेंगे। शुक्रिया।